क्या आप जानते हैं बच्चे को दूध पिलाने के बाद डकार दिलाना कितना आवश्यक है? तो होता क्या है, जब भी बच्चा दूध पीता है तो दूध के साथ साथ हवा को भी सॉलो करता है और यही हवा जब बच्चे के पेट में घूमती है तो बच्चे को पेट दर्द हो सकता है, पेट फूल सकता है और कभी कभी बच्चा दूध पलट भी देता है। तो इसके लिए जब आप बच्चे को 5 से 10 मिनट तक कंधे से लगा कर रखते हैं तो यही सॉलो की हुई हवा बाहर निकल जाती है और बच्चा पूरी तरह से रिलैक्स हो जाता है। तो बच्चों की सेहत और बाकी बीमारियों की जानकारी के लिए हमेशा हमारे साथ जुड़े रहिए। थैंक यू।